बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अजीम सलीमी आपको फार्मिंग होप में खुश आमदीद कहता है। आज की वीडियो में हम बगैर इंक्यूबेटर के अंडों से चूजे निकालने के एक इंतहाई आसान तरीका को सीखेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं, फ्रिज हर घर की जरूरत है जो हमारे खानों को ठंडा और तरोताजा रखता है। आज हम इसी फ्रिज को इस्तेमाल करेंगे अंडों से चूजे निकालने के लिए। मगर आप हैरान हो रहे होंगे कि एक चलता हुआ रेफ्रिजरेटर किस तरह से अंडों में से चूजे निकाल सकता है, जबकि रेफ्रिजरेटर अंदर से ठंडा होता है। आज हम चूजे निकालने के लिए रेफ्रिजरेटर के अंदर की ठंडक को नहीं बल्कि बाहर की गर्मी को इस्तेमाल करेंगे। मगर उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि फ्रिज के बाहर पीछे लगी हुई जाली, जिसे कंडेंसर कहा जाता है, ये जाली इंतहाई गर्म होती है। आज हम इस गर्मी को इस्तेमाल करते हुए इंतहाई आसान तरीके से चूजे निकालना सीखेंगे। सबसे पहले आप एक 2.5 लीटर वाली पेप्सी की बोतल लेंगे। इसमें अंडों को घुमाना आसान है, इसलिए हमने इसका इंतखाब किया है, मगर आप अपनी सहूलत के मुताबिक कोई भी और चीज इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इस बोतल के ऊपर मार्कर से निशान लगाकर कैंची की मदद से एक दरवाजा बनाएंगे ताकि इस बोतल में अंडे रखना आसान हो जाए। अब अंडों को बोतल में फिक्स करने के लिए एक अंडों वाली प्लास्टिक की ट्रे का इस्तेमाल करेंगे। ट्रे को सिर्फ उतना ही काटेंगे जितना वो आसानी से बोतल में आ जाए और अंडे भी आराम से ट्रे में रखे जा सकें ताकि अंडे एक दूसरे में टकराएं नहीं। अब हम ट्रे को बोतल में फिक्स करके और बोतल को फ्रिज के पीछे दीवार के ऊपर लटकाने के लिए 2 सुराख करेंगे, एक बोतल के ढक्कन में और दूसरा बोतल के पैंदे में, और ऑक्सीजन के लिए मजीद 6 सुराख और करेंगे। घर में पड़ी हुई कोई भी तार या डोरी इन सुराखों से गुजारकर बोतल को मजबूती से बांध लें। अब हम एक एक करके फार्म से लाए गए ताज़ा और जरखेज यानी फर्टाइल अंडे ट्रे में लगाएंगे और अंडे लगाने के बाद किसी भी ड्रॉपर की मदद से बोतल में एक खास मिकदार पानी की भरेंगे ताकि अंडों को मखसूस नमी मिलती रहे। अब बोतल को फ्रिज के पीछे दीवार पर लटकाने के लिए 2 कीलें दीवार में लगाएंगे। बोतल में मौजूद अंडों के दर्जा हरारत पर नजर रखने के लिए एक डिजिटल हाइग्रोमीटर का इस्तेमाल आपको मजीद अच्छे नताइज दे सकता है। आप इसे दराज पीके से भी ऑर्डर कर सकते हैं। अंडों को दिन में 2 मरतबा वीडियो के मुताबिक हल्का सा घुमाते रहें। सुबह को एक साइड और शाम को दूसरी तरफ घुमा दें ताकि अंडे में मौजूद एम्ब्रियो अंडे के छिलके के साथ ना चिपके। बोतल में मौजूद पानी पर नजर रखें। पानी कम होते ही ड्रॉपर की मदद से मजीद पानी उसमें ऐड कर दें। 18 दिन के बाद अंडों को हिलाना बंद कर दें और 21वें दिन अंडों में से चूजे खुद ब खुद निकलना शुरू हो जाएंगे। और 21वें दिन की शाम या 22वें दिन की सुबह को जो चूजा बाहर ना निकल सके तो उसे फौरन खुद से रेस्क्यू करें। अंडे से चूजे को रेस्क्यू करने की मुकम्मल वीडियो हमारे चैनल पर मौजूद है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप वहां से हेल्प ले सकते हैं। अगर आप ऐसी ही मालूमाती वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को अपने दोस्तों से लाजमी शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों की मदद की जा सके। इसी के साथ अपने मेजबान अजीम सलीमी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।